ये जी अंधेरे में गर्मी की वजह से ये अब बाहर निकल रहे हैं। ये बछड़ा है जी, ये थोड़ा वो पंखा इसकी वजह से बंद कर दिया है क्योंकि ये देखें अभी करुंड मरुंड हुआ है, जैसे इसको सर्दी लग रही हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, आमीन सुम आमीन। अच्छा जी, आज जो है ना वो कुछ जानवर सेल हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो भी आपको दिखाएंगे कि कौन से जानवर जो हैं वो सेल हुए हैं। और इंशाल्लाह हो सकता है शाम तक एक दो न्यू एंट्रीज़ हों या सुबह तक, वो भी इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे। और अभी जो है ना सुबह का टाइम है, ठीक है, तकरीबन 10 हो रहे हैं और जानवर जो हैं आज बाहर ही बंधे हुए हैं। बारिश का मौसम बना हुआ है और जानवर सारे यहाँ पे ही बंधे हुए हैं। ये माशाल्लाह आराम से बैठे हुए हैं, कुछ खड़े हुए हैं, कुछ आराम से बैठ के बब्बल वगैरह खा रहे हैं। और एक गाय वो बंधी हुई है सामने, ठीक है। बकरियां इधर चरागाह में बंधी हुई हैं, बछड़ियाँ कटा, एक बछड़ी वो बंधी हुई है। और बाकी जो छोटे दूध वाले जानवर हैं, बछड़े बछड़ियाँ, वो अंदर ही बंधी हुई हैं, ठीक है जी। और इमरान देखते हैं क्या कर रहा है। हाँ जी इमरान साहब, सुनाओ। जी ठीक ठाक। सुबह होगी है? सुबह होगी तो 12 होने पे जी। नहीं यार 10 हो रहे। 10 होने? हाँ 10 हो रहे। जी ए दूध के करन लगे? ओ निके बच्चे दे सन जी, कमजोरी हो गई। हाँ हाँ, के कहंदा डॉक्टर? वो कहने नु खून दी बोतल दबाओ जी। ओ खून दी बोतल तेरे चो काट के? हां मेरे चो बिल्कुल काफी खून है। अच्छा जी, बछड़ा थोड़ा जो है ना वो बीमार हो गया, डॉक्टर को बुलाया था तो उसने बोला कि दूध जो है ना इसे पिलाओ और सौंफ और गुड़ मिला के, ठीक है। तो शायद ज़्यादा दूध पीने की वजह से हुआ है, क्या सीन है, क्या बोल रहा था डॉक्टर, क्यों हुआ है? ए किस वजह तू है जी? मौसम चेंज होया ना जी। हाँ पादरे हो ना, गर्मी बहुत चार ते गर्मी पई है, ऊपर बारिशां पै रही हैं, मौसम हो गया चेंज। हाँ जी, डंगर तां निके बच्चे है ना, कमजोर होने पे तो वैसे एक में वायरस नहीं आनी कोई। हाँ दूध तो सही पिला रहे हैं ना तू? चंगा पिला रहे हैं जी। एक थन या दो थन, जिन गाय के नीचे ज़्यादा दूध है उनका एक थन पिला रहे हैं, और जिनका कम है ना उनका 2 थन जो है वो बछड़ों को पिला रहे हैं। ये बछड़ा है जी, ये थोड़ा वो पंखा इसकी वजह से बंद कर दिया है क्योंकि ये देखें अभी करुंड मरुंड हुआ है, जैसे इसको सर्दी लग रही हो। तो बाकी ये जानवर बछड़ी बछड़ा, ठीक है, ये इधर बैठे हुए हैं। इमरान एनू खोल ना, छड़ दे पहले बच्चे नू खोल, तूड़ी पा ना, बच्चे नू खोल के उत्थे बांध दे। ए जगह गिल्ली है ना, हाँ बस बच्चे ने उत्थे बांध दे। बछड़ा जो है वहाँ पे ये बांध दी है और उनकी जगह खुश्क है, ठीक है। अभी इसको जो है ना बहा के दें, इसको बिठा के जो है ना वो पिलाएंगे। हमें इतनी ख़ास वो पंजाबी आती नहीं है, बस रला मिला काम चिका हुआ है। तो अभी जो है ना इसको फीड करवाने लगे हैं। चूसनी नहीं लाना, वो वड्डी चूसनी है ना, वड्डी कोई नहीं है। ये इस तरह ये सारा दूध इसे पिलाएंगे तो इंशाल्लाह सेट हो जाएगा। वाह जी वाह, इमरान पट्ठे वाड़ रहे हैं? हाँ जी। गर्मी है ना, मौसम चेक करें जी, माशाल्लाह खूबसूरत मौसम है। न्यू एंट्री हो गई है और वाइट वाली गाय थी जो जिसकी बछड़ी जो है वो मर गई थी, पिछले व्लॉग में आपने देखा है, वो जो है सेल हो गई है, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह न्यू एंट्री हुई है तो वो भी आपको दिखाते हैं। अभी उसी ने शोर डाला हुआ है तो अभी ये
पट्ठे कुतर लेना। हाँ फिर कुछ करने हैं। चारा डालने का टाइम हो गया जी। और तू जने लम्बियां ही बांह चुंगड़ ली भी। ऐसे पहले सारे जानवरों के आगे डेयरी लगा दी है, ठीक है। उनके आगे भी ऐसे ही डेयरी लगा दी है। खुशक पट्टे के ऊपर जो है वो नीला घास डालेंगे, मकई डालेंगे, मकई। ये अच्छा जी, अभी चुवाई का टाइम शुरू हो गया है। हाँ इमरान, एक चुवाई वाली, 2 3 4 5 6 जानवर। हाँ ये जी अंधेरे में गर्मी की वजह से ये अब बाहर निकल रहे हैं सांप। काफ़ी अरसे के बाद सांप देखा है मैंने, काफ़ी टाइम के बाद। ये चेक करें, छोटा सा सांप का बच्चा।